जमानो मकान का क्या रिश्ता है कुरान के साथ कुरान नाजिल कब हुआ हमारा चूंकि आमतौर तो पर जो मामूल है हम तो जो क्रिश्चियन ईरा है के हवाले से हमारे जहन के अंदर सारा हिसाब किताब है तो सन 610 सौ दस ईस्वी से लेकर छह सौ बत्तीस ईस्वी तक शमसी हिसाब से बाईस सालों में कुरान नाजिल हुआ पांच सौ इकहत्तर हजूर की मिलादत का साल है पांच सौ इकहत्तर ईस्वी छह सौ दस में आप उनतालीस साल के हुए लेकिन कब्री हिसाब से चालीस के हो चुके छह सौ दस में कुरान की तंजील शुरू हुई और छह सौ बत्तीस में आपका इंतकाल हुआ बाईस बर्ष जमानी एतबार से नक्शा देन में रखिए और इसे हम अगर दूसरे हिसाब से कहेंगे तो आमुल फील वो जो अब्रा आया था बैतुल्लाह को ढाने के लिए वो साल अरबों में बहुत मशहूर हो गया था और वही साल हुजूर की विलादत का है तो आमुल फील ही में हुजूर की विलादत हुई लिहाजा चालीस आमुल फील में कुरान मजीद का नजूर शुरू हुआ और ग्यारह हिजरी तक ये तेईस बरस बनते हैं कमरी हिसाब है से एक राय यह भी है कि कुरान का नजूर बीस बरस में हुआ है और उसमें वजाहत यह है कि पहले तीन साल अल्लाह ताला ने एक फरिश्ते को हजरत इसराफी को मामूर किया था हुजूर की तालीम पर दुनियावी एतबार से हुजूर ने कोई तालीम हासिल नहीं की आप उम्मीद थे आपने दुनियावी एतबार से किसी के दाम ने जालू तलमुश तय नहीं किया कहीं कोई तालीम हासिल नहीं की कहीं कोई तहसील इल नहीं किया लेकिन अल्लाह त महू शदीदुल कु अल्लाह तला ने जो कुछ उन्हें सिखाया है जो इल्म उन्हें अटा किया है तो एक रिवायत यह कि तीन बरस तक और उसके बाद फिर कुरान नाजिल होना शुरू हुआ तो बीस बरस तक कुरान नाजिल हुआ लेकिन वो लोग भी मानते हैं कि सूर्य अलग की आयतें नाजिल हो चुकी थी फिर तीन बरस का वक्फा है सूर्य आलग की आयतें क्या है जो पहली वही है बिस्म रब्बिकल खलकान बिन आलकरा वरब कल अक्रमजी बिल कलमसान या कि बिस्मिल्ला हो रही है मोहम्मद रसूल सालीम की अब इसमें तो सारा पढ़ने पर जोर है इल्म पर जोर है किसी तबलीग का हुक्म ही नहीं अभी रिसालत का कोई तस्करा कुछ भी नहीं इसमें तो कयामत का भी कोई जिक्र नहीं इसी के साथ मैंने अर्ज किया था कि दूसरी बात यह कहां नाजिल हुआ कुरान एक लफ्ज में तो यह समझ लीजिए यह हिजाज में नाजिल हुआ इस हिजाज ही का शहर मक्का है इस हिजाज ही का शहर मदीना है इस हिजाज ही का शहर ताइफ है इस हिजाज ही की आखिरी टिप समझ लीजिए तबूक है तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी आगाज वही के बाद से लेकर वो इसी इलाके के अंदर पहले आप मक्के में थे कुरान मजीद की जो सूरतें उस दौर में नाजिल हुई आयतें नाजिल वो मकियात कहलाती फिर आपने हिजरत की और हिजरत करके जब आप जा रहे थे उस दौरान में भी कुछ कुरान नाजिल हुआ असनाए हिजरत में फिर आप मदीने तशी फरमा हुए अब वो हम कहते हैं मदनी कुरान लेकिन मदनी कुरान सारा मदीने में नाजिल नहीं हुआ आप कभी जा रहे हैं किसी मुहिम पर किसी जंग के लिए कसबे बदर के लिए आ गए हैं तो वहां जो आयातें नाजिल हो रही हैं वो मदीने में तो नहीं हो रही ब्रॉड तकसीम तो यही है मक्की मदनी हिजरत से कबल जो कुछ नादिल हुआ वो मक्की हिजरत के बाद जो कुछ नादिल हुआ वो मदनी लेकिन सिर्फ मदनी कहना सही नहीं है असनाए सफर तबूक इतना तवील सफर है आपका इसके दौरान आते जाते कुरान नाजिल होता रहा लेकिन ये बात नोट कर लीजिए कि पूरा कुरान हिजाज ही में नाजिल हुआ है ये तमाम शहर ये तमाम इलाका हिजाज कहलाता है